दोस्तों आपने एक्सपेरिमेंट्स की एक बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखी होंगी जिसको जब आप देखते हो तो आपको भी लगता है कि आपको एक बार तो इनको ट्राई जरूर करना चाहिए। वैसा ही होता है इस लड़के के साथ। जब ये लड़का एक ऐसी वीडियो देखता है जिसमें दिखा रहे थे हम रेत के अंदर जब गड्ढा बना देते हैं और उसके अंदर पानी डाल देते हैं तो थोड़ी देर के बाद ये कुछ ऐसा बन के निकलता है, जिसे देखकर इस लड़के को पहले तो बिल्कुल भी यकीन नहीं होता। फिर ये लड़का बिल्कुल वैसा ही करता है और एक रेत के गड्ढे के अंदर पानी को भर के थोड़ी देर के लिए रख देता है। अब दोस्तों ये बिल्कुल वैसी ही चीज बन के तैयार होगी या नहीं, ये देखने के लिए तो आपको एंड तक देखना पड़ेगा। उससे पहले अगर आपको भी थोड़ा सा भी प्यार है मेरे साथ तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो और कमेंट तो यार कर ही दिया करो, उसमें कुछ भी नहीं जाता है। तो अब देखो इस लड़के ने तो कुछ अलग सी चीज बना ही ली है। वो पूरी तरह से वैसी तो नहीं बनी लेकिन चलो कुछ तो बन ही चुका है। मतलब ये वीडियो तो एटलीस्ट रियल तो था ही।